Hello students, today we will study a new poem, A Lament. It is composed by P.B. Shelley. It is the last poem of Shelley that has been composed before his premature death. उनकी अंतिम पोएम थी and it has been composed before his premature death. ये उनकी अनटाइमली डेथ के ठीक पहले ये पोएम कंपोज की गई थी. एक्चुअली द पोएट वाज ओनली 28 years old व्हेन ही कंपोज्ड दिस पोएम. उसमें पोएट की एज 28 years की थी. द पोएम प्रेजेंट्स डिसअपॉइंटमेंट्स एंड फेल्योर ऑफ हिज लाइफ. पूरी पोएम पोएट के लाइफ की फेल्योर, असफलता और डिसअपॉइंटमेंट को, डिस्पेयर को, निराशा को दिखाती है. दो एट डेथ ही वाज इन हिज यंग एज ही हैड रियलाइज्ड हिज कमिंग डेथ. अभी वो मात्र 28 years old के थे, अपने यंग एज में थे, लेकिन फिर भी ही हैड रियलाइज्ड हिज कमिंग डेथ, हिज ओल्ड एज, और अपनी कमिंग डेथ को, अपने ओल्ड एज को रियलाइज कर लिए थे. इन हिज यंग एज ही फेल्ट द फीलिंग ऑफ ओल्ड एज ऑल अराउंड हिम. अपने चारों ओर वह एक ओल्ड एज की फीलिंग उनके अंदर थी. और संयोग देखिए कि ही डाइड ओनली अ ईयर आफ्टर ही रोट दिस पोएम. इस पोएम के लिखने के, कंपोजिंग के 1 year बाद ही, इट मीन्स व्हेन शेले वाज 29 years old, तभी उनकी डेथ हो गई थी. ओके, नाउ वी स्टार्ट टू रीड द पोएम विद इट्स फुल एक्सप्लेनेशन. ओके, योर फर्स्ट स्टैंजा इज, नाउ द पोएम इज इन 2 stanza. योर फर्स्ट स्टैंजा इज, O world, O life, O time, on whose last steps I climb, trembling at that where I had stood before. When will return the glory of your prime? No more, oh nevermore. That poem expresses disappointment of poet's life. देखिए पोएट जी कितने उदास हैं, निराश हैं. कहते हैं ओ वर्ड, ओ लाइफ, ओ टाइम. द पोएट एड्रेस्ड द वर्ड, द लाइफ एंड टाइम. ओ वर्ड, वह संसार, वह लाइफ, वह जीवन, वह टाइम, वह समय, जो जहाँ वंस द पोएट हैज गॉट एवरीथिंग, आज वही वर्ड, वही लाइफ, वही टाइम, पोएट एकदम बिल्कुल अपने आप को वीक, अनेबल महसूस कर रहे हैं. ओ वर्ड, ओ संसार, ओ लाइफ, ओ जीवन, ओ टाइम, ओ समय. द पोएट इज कॉलिंग द वर्ड, द लाइफ एंड टाइम. पुकार रहे हैं, कह रहे हैं कि ऑन हुज लास्ट स्टेप्स आई क्लाइंब. यहाँ पर पहले हम लोग जान लें, द पोएट हैज कंपेयर्ड द लाइफ टू अ लैडर. यहाँ पोएट ने लाइफ को एक सीढ़ी से कंपेयर किया है, और लगता है कि द पोएट हैज क्लाइंब्ड ऑल द स्टेप्स ऑफ हिज लाइफ एंड नाउ ही इज इन द टॉप ऑफ द लैडर. एकदम लास्ट स्टेप पर पहुंच गए हैं. कह रहे हैं ऑन हुज लास्ट स्टेप्स आई क्लाइंब. द पोएट हैज क्लाइंब्ड द लास्ट स्टेप्स ऑफ हिज लाइफ. पोएट अपने लाइफ के लास्ट स्टेप को क्लाइंब कर चुके हैं. इट सीम्स कि ही हैज कवर्ड, ही हैज ट्रेवल्ड ऑल हिज लाइफ एंड ही हैज रीच्ड इन हिज ओल्ड एज. करें ट्रेम्बलिंग, नाउ द पोएट्स फीट आर ट्रेम्बलिंग. अब हमारे पैर कांप रहे हैं. एट दैट प्लेस, अब आज उसी स्थान पर, द पोएट इज ट्रेम्बलिंग, पोएट जी कांप रहे हैं. व्हेयर, जहाँ
कभी आई हैड स्टूड बिफोर, जहाँ कभी द पोएट हैड स्टूड बिफोर, जिस स्टेप पर द पोएट हैड स्टूड बिफोर, पोएट जी पहले खड़े होते थे, उस स्टेप पर व्हेन द पोएट वाज फुल ऑफ एनर्जी, जब फुल ऑफ हैप्पीनेस थे, एनर्जेटिक थे, वह स्टेज व्हेन द पोएट फॉट ब्रेवली, आज उसी स्टेज ऑफ लाइफ पर द पोएट इज शडरिंग, द पोएट इज ट्रेम्बलिंग, थिंकिंग अबाउट द ट्रबल्स एंड डिफिकल्टीज ऑफ हिज लाइफ। पोएट जी कह रहे हैं कि व्हेन विल रिटर्न द ग्लोरी ऑफ योर प्राइम। पोएट कह रहे हैं व्हेन विल रिटर्न, व्हेन विल कम बैक, अब वापस कब आएगा, द ग्लोरी, वो चार्म, वो हैप्पीनेस, वो अट्रैक्शन ऑफ योर प्राइम, ऑफ योर यंग एज, जिस यंग एज में वंस द पोएट हैज गॉट ऑल टाइप ऑफ पीस, सेटिस्फैक्शन, हैप्पीनेस, वो सब चीज़ें कहाँ गई। व्हेन विल रिटर्न द ग्लोरी ऑफ योर प्राइम, पोएट जी कहते हैं कि व्हेन विल कम बैक द ग्लोरी, द चार्म ऑफ हिज यंग एज, अब उसके यंग एज का वो ग्लोरी, वो चार्म, वो हैप्पीनेस वापस कब आएगा। पोएट इतना डिसअपॉइंटमेंट है, फेल्योर में है, कहता है कि नो मोर, ओह नेवर मोर, लगता है कि वो चार्म, ग्लोरी, हैप्पीनेस ऑफ हिज यंग एज विल नेवर रिटर्न, अब कभी उसके लाइफ में वापस नहीं आएगी। दो द पोएट इज ओनली 28 years old, फिर भी ही फील्स दैट द चार्म, हैप्पीनेस, ग्लोरी ऑफ हिज लाइफ विल नेवर रिटर्न टू हिम। ओके, तो ये तो था आपका फर्स्ट स्टेंजा, जहाँ पर हमने पढ़ लिया है कि नाउ द पोएट इज वेरी मच डिसअपॉइंट, ही इज मच फेल्योर, his feet are trembling on the last step of his life, though he was in his young age, yet he felt as if he had stood the last step of his life. He thinks that the charm and attraction of his life will never return to him. Okay, now we will study its second stanza. You have to explain it. Out of day and night a joy has taken flight. Fresh spring and summer and winter hoar move my faint heart with grief, but with delight no more, oh nevermore. Very pathetic poem है, पेनफुल पोएम है। पोएट कहते हैं आउट ऑफ द डे एंड नाइट अ जॉय हैज टेकन फ्लाइट, अ जॉय हैज टेकन फ्लाइट, द जॉय हैज गॉन फ्रॉम हिज लाइफ, उसके लाइफ से जॉय, हैप्पीनेस, मेंटल पीस, सुकून सब चला गया है। आउट ऑफ डे एंड नाइट, वेदर इट इज डे और इट इज नाइट, चाहे दिन हो चाहे रात हो। द जॉय हैज गॉन फ्रॉम हिज लाइफ, उसके जीवन से हैप्पीनेस जा चुकी है। मतलब नाइदर इन डे नॉर इन नाइट पोएट नेवर गेट एनी टाइप ऑफ हैप्पीनेस इन हिज लाइफ। फ्रेश स्प्रिंग, फ्रेशनेस ऑफ स्प्रिंग सीजन, बसंत ऋतु का वो फ्रेशनेस, ताजगी, एंड समर एंड जॉय ऑफ समर सीजन, समर की वो जॉय, हैप्पीनेस, एंड विंटर होअर एंड व्हाइट फ्रॉस्ट ऑफ विंटर सीजन, और विंटर सीजन का, ठंडी का जो व्हाइट फ्रॉस्ट होता है, सफ़ेद कुहासा होता है, ये ऑल टाइप ऑफ वेदर मूव माई फेंट हर्ट विथ ग्रीफ। All type of weather move, they only provide
they only give my faint heart, his weak heart, with grief only sadness. All type of weather, freshness of spring season, joyful in summer season, and winter hoar and winter white frost of winter season. All type of weather only move, only provide, only give grief, sadness, trouble to his weak heart. ये सभी उसके वीक हार्ट को, फेंट हार्ट को, कमजोर हार्ट को केवल ग्रीफ, सैडनेस ही देते हैं. बट विथ डिलाइट, लेकिन डिलाइट, हैप्पीनेस, नो मोर, ओह नेवर मोर. बट दीज वेदर्स नेवर गिव एनी हैप्पीनेस टू हिज हार्ट, टू हिज लाइफ. ये सभी वेदर कभी भी पोएट के लाइफ को कोई हैप्पीनेस नहीं है देते. द पोएट नेवर गेट एनी टाइप ऑफ मेंटल पीस, रेस्ट, हैप्पीनेस, satisfaction in any type of weather. All type of weather only gives faint sorrows, troubles and disappointment. सभी वेदर केवल पोएट के हार्ट को सैडनेस ही है देते. दे नेवर गिव, नेवर प्रोवाइड एनी हैप्पीनेस इन हिज लाइफ. इट सीम्स द पोएट हैज लॉस्ट his hope of life. It seems he has in the last stage of life, though he was in prime of life. He was only 28 years old, but he was so despair, so disappointed. He has left his hope of life. ओके तो इसमें हम लोगों ने देखा है कि whether it is day or it is night, the joy has gone from the life of the poet. Every type of weather, whether चाहे it is freshness of spring season, joyful summer season, or white winter season, frost of winter season, all type of weather only move, only give grief, sadness, trouble to his weak heart. They never provide any type of happiness, delight, mental peace to the heart of the poet. Okay? Thank you.